So in the last class, we have taken the rules of debit and credit. Again, I am revising the rules of debit and credit. There were three accounts: personal account, real account, and nominal account. And rule of personal account was debit the receiver, credit the giver. If someone is the receiver of money, if someone is the receiver of benefit, he is debited, and if he is giver, he is credited. Thereafter, rule of the real account. In real account, we think about the assets and investment. If assets and investment comes in the business, then it is debited. But if it is goes out of business, then it is credited. And third one was the nominal account. In nominal account, we talk about different expenses and losses and incomes and gains. If business pay any expense or business suffers any loss, then we have to debit expense and losses. But if there is any income or gain, then it is credited. So I think you are aware about this. Please reply. Yes, sir. Okay. So now, if it is clear, today we are going to clear rules of debit and credit. This was the traditional rule. Now we are trying to understand as per the modern rules. So now we are taking the modern rules. And as I told you in the last class, as per the modern rule, there are total 5 accounts. So once again, as per the modern rule, there are total 5 accounts. And those 5 accounts are, if you can see the screen, can you see the screen, modern rules of accounting? Yes, sir. So for modern rules, we have to remember there are total 5 accounts. See, 5 accounts are given here in the dark letter. First is asset account. Second is expense and losses account. Assets, expense and losses are combined. So these are the two. And below it is written liabilities account, 3 number, capital account, 4 number, and revenue and gains, 5th account. So these are the 5 accounts: assets, expenses and losses, liabilities, capital, and 5th one is the revenue and gains. So rules are very simply given here in the modern rule. If we talk about the assets, expense and losses, so the rule is if increase in asset, then it is debited, but if asset is decreasing, then we credit. Agar business mein asset badhta hai, to usko debit karna hai, kam hota hai, to credit karna hai. अच्छा, बिजनेस में असेट कम बढ़ेगा जब हम नई असेट परचेस करेंगे तो बिजनेस में असेट्स बढ़ेगा, और अगर हम कोई असेट सेल कर देंगे तो बिजनेस असेट विल डिक्रीज. तो परचेस ऑफ असेट इज डेबिटेड एंड सेल ऑफ असेट इज क्रेडिटेड. उसी तरीके से एक्सपेंस और लॉसेस के लिए याद रखना है कि बिजनेस में कोई भी एक्सपेंस या लॉस होता है तो उसको डेबिट करना है, पर अगर हमारा एक्सपेंस और लॉस कम होता है तो उसको क्रेडिट करना है. तो हम सिंपली ऐसे याद रख सकते हैं, असेट्स, एक्सपेंस एंड लॉसेस अगर इंक्रीज होते हैं तो डेबिट करना है, अगर वो डिक्रीज होते हैं तो क्रेडिट करना है. तो ये दोनों के लिए सिंपल रूल है. उसी तरीके से लायबिलिटीज, कैपिटल और रेवेन्यू का रूल ऐसा है, इससे रिवर्स है. अगर बिजनेस में लायबिलिटीज, कैपिटल और रेवेन्यू इंक्रीज होता है तो वो क्रेडिट होगा,
और अगर वो डिक्रीज होगा देन इट विल बी डेबिटेड. तो ये हमारे सिंपल रूल्स है एज पर द मॉडर्न रूल्स. व्हाइट बोर्ड से मैं आपको फिर से बता देता हूं ताकि आपका कोई भी कंफ्यूजन हो दूर हो जाए. व्हाइट बोर्ड दिख रहा है? Can you see the whiteboard? अच्छा तो assets, expenses and losses के rules क्या है? ये दोनों के लिए rules है. अगर इनमें increase होगा तो debit होगा, अगर डिक्रीज होगा तो क्रेडिट करना है. तो सिंपली रूल्स इसका ऐसा है कि असेट्स या तो एक्सपेंस या तो लॉसेस बढ़ेंगे तो आप उसको डेबिट करोगे, अगर डिक्रीज होगा तो क्रेडिट करोगे. देयरआफ्टर वी हैव थ्री मोर अकाउंट्स. एक तो है कैपिटल अकाउंट, उसके बाद है हमारा लायबिलिटीज अकाउंट. बिजनेस की जो भी लायबिलिटीज है वो लायबिलिटीज डेप्ट जिसे आप बोलोगे. कैपिटल जो होता है ओनर लाता है. लायबिलिटीज हम थर्ड पार्टी से पैसा बोरो करते हैं वो लायबिलिटी होगा. किसी से उधार माल खरीदा तो वो हमारी लायबिलिटी हो जाएगी. और दूसरा है रेवेन्यूज एंड गेन्स एंड प्रॉफिट. इन सबके लिए एक कॉमन रूल है. इनके लिए रूल्स है कि अगर कैपिटल लायबिलिटीज या तो रेवेन्यू और गेन्स इंक्रीज होगा तो ऊपर वाले दो से टोटली रिवर्स रूल है, उनको क्रेडिट करना है. और अगर उनमें डिक्रीज होगा तो वो डेबिट हो गए. तो बस आपको दो ही रूल याद रखने हैं, इससे ज्यादा उसमें कुछ है नहीं. असेट्स एक्सपेंसेस एंड लॉसेस बढ़ेंगे तो डेबिट होगा, कम होगा तो क्रेडिट होगा. कैपिटल लायबिलिटीज एंड रेवेन्यूज एंड गेन्स अगर इंक्रीज होगा तो क्रेडिट, डिक्रीज होगा तो डेबिट. तो आप कोई भी रूल फॉलो कर सकते हो, कोई भी रूल आप फॉलो करोगे यही रहेगा. तो अब हम जर्नल एंट्रीज की ओर जा रहे हैं. तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है जर्नल एंट्रीज. तो उसके लिए जो मॉडर्न रूल्स थे, जो ट्रेडिशनल रूल्स थे वो मैंने आपको बताया. ये मॉडर्न रूल्स आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे. अब हम इन रूल्स को ध्यान में रख के जर्नल एंट्रीज बनाना सीखेंगे. तो सबसे पहले तो ट्रेडिशनल रूल फिर से एक बार मैं बता देता हूं आपको ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे आपको. ट्रेडिशनल का आप रूल्स देख सकते हो. पर्सनल अकाउंट में रूल याद रखना है डेबिट द रिसीवर, क्रेडिट द गिवर. रियल अकाउंट में रूल याद रखना है डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट. और नॉमिनल अकाउंट में रूल याद रखना है डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस एंड क्रेडिट ऑल इनकम्स एंड गेन्स. अगर कोई पर्सन आता है तो पर्सनल अकाउंट अप्लाई करना है. अगर कोई असेट्स या इन्वेस्टमेंट की बात है तो रियल अकाउंट अप्लाई होगा. अगर नॉमिनल अकाउंट है मतलब एक्सपेंस एंड लॉसेस है या गेन्स है तो नॉमिनल अकाउंट आएगा. उसके बाद मॉडर्न रूल्स में वही सारे अकाउंट्स है. पांच अकाउंट भी है, असेट्स अकाउंट, नंबर टू एक्सपेंस एंड लॉसेस अकाउंट. इनके लिए रूल है अगर ये इंक्रीज हो गए तो डेबिट करेंगे, डिक्रीज हो गए तो क्रेडिट करेंगे.
फिर है थर्ड नंबर लायबिलिटीज अकाउंट, फोर्थ नंबर कैपिटल अकाउंट एंड फिफ्थ नंबर रेवेन्यू एंड गेन्स। तो इनके लिए सिंपल रूल है, अगर इनमें किसी में भी इंक्रीज होगा तो क्रेडिट होगा, ऊपर से रिवर्स है, और अगर डिक्रीज होगा तो डेबिट होगा। तो अब हम अकाउंटिंग का फर्स्ट बुक सीख रहे हैं। इस बुक को बनाने के लिए आपको ये डेबिट और क्रेडिट के रूल्स पता होने चाहिए। अगर डेबिट क्रेडिट के रूल्स आपको अच्छी तरीके से पता है, आपने बाय हार्ट की है, तो ये बुक आप इजीली बना सकते हो। तो सबसे पहली जो बुक है उस बुक का नाम है जर्नल, जिसको बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री भी कहा जाता है। सो द बुक इन विच द ट्रांजेक्शन इज रिकॉर्डेड फॉर द फर्स्ट टाइम इज कॉल्ड जर्नल या द बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री। दिस इज द ओरिजिनल बुक ऑफ एंट्री। इसको बनाने के लिए बिजनेस में जो भी वाउचर्स होते हैं, जिसको सोर्स डॉक्यूमेंट कहेंगे, वो वाउचर्स की हेल्प ली जाती है। जैसे कि आपने किसी को गुड्स सेल किया तो कैश मेमो बनाओगे, तो कैश मेमो के हिसाब से हम सेल्स की एंट्री करेंगे। अगर आपने कोई एक्सपेंस पे किया है तो उस एक्सपेंस का बिल आपके पास होगा, तो उसके ऊपर से हम एक्सपेंस की एंट्रीज करेंगे। अगर आपने कोई गुड्स परचेस किया है तो आपके पास उसका बिल होगा, उस बिल को ध्यान में रख के आप परचेस का एंट्री रिकॉर्ड करोगे। अगर आपने बैंक में पैसा जमा करवाया है, तो जब बैंक में हम पैसा जमा करवाते हैं या तो विड्रॉ करते हैं, तो ऐसे तो आजकल तो ऑनलाइन हो चुका है, पर होता क्या है नॉर्मली वहां पे एक पे इन स्लिप भरना होता है अमाउंट क्रेडिट करने के लिए, जमा करने के लिए। तो वो पे इन स्लिप का एक हिस्सा हमारे पास रहता है, एक हिस्सा बैंक के पास जाता है। तो हमारे पास जो हिस्सा रहता है वो बताता है कि हमने बैंक में पैसा जमा करवाया है, तो उसके हिसाब से बैंक में अमाउंट डिपॉजिट की है उसकी एंट्रीज पास करेंगे। तो जो सोर्स डॉक्यूमेंट होते हैं, वाउचर होते हैं, उसको आधार में रख के जर्नल बुक बनाई जाती है। इसलिए लिखा है फ्रॉम सोर्स डॉक्यूमेंट, मतलब वाउचर्स, जो एक एविडेंस है ट्रांजेक्शन हुआ है उसका, जर्नल एंट्रीज आर पास इन द जर्नल बुक। अच्छा, इसमें जो रिकॉर्डिंग हम करेंगे जर्नल बुक में उसको बोला जाता है जर्नलाइजिंग। सो द प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग ट्रांजेक्शन इन जर्नल इज नोन एज जर्नलाइजिंग, एंड जर्नल इज द बेसिक बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री। ये आपको वन मार्क के अगर एमसीक्यू क्वेश्चंस हो गए तो उसमें पूछा जाएगा कि विच बुक इज द बेसिक बुक ऑफ अकाउंटेंसी, तो आंसर रहेगा जर्नल। अच्छा, यहाँ पे जो भी ट्रांजेक्शंस रिकॉर्ड किए जाएंगे वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रिकॉर्ड किए जाएंगे, मतलब डेट वाइज। फर्स्ट डेट को जो ट्रांजेक्शन हुआ है वो फर्स्ट डेट को लिखेंगे, सेकंड को सेकंड में, थर्ड का थर्ड में। कभी ऐसा नहीं करेंगे कि थर्ड वाला पहले लिख देंगे, फिर बाद में फर्स्ट वाला, फिर सेकंड वाला। एक सिक्वेंस डेट वाइज आपको मेंटेन करना है। इसलिए यहाँ लिखा है कि दिस बुक इज प्रिपेयर इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, मतलब एक सिक्वेंस में डेट वाइज बनाया जाएगा। तो दिस इज अबाउट जर्नल। अब हम बात करते हैं उसका फॉर्मेट कैसा है। तो आपको स्क्रीन के ऊपर फॉर्मेट दिख रहा होगा, फॉर्मेट ऑफ जर्नल, जर्नल कैसे बनाई जाती है। तो देखो, जर्नल के अंदर टोटल 5 कॉलम आपको दिख रहे होंगे। फर्स्ट कॉलम डेट का होता है, जिसमें आप डेट लिखोगे कि किस डेट को ट्रांजेक्शन हुआ है। पर्टिकुलर्स में हम वो रूल्स फॉलो करेंगे डेबिट क्रेडिट के, जो अभी मैंने आपको बताया, और उसके हिसाब से डेबिट और क्रेडिट लिखेगी, कौन सा अकाउंट डेबिट होगा, कौन सा अकाउंट क्रेडिट होगा। यहाँ पे एक थर्ड कॉलम है लेजर फोलियो नंबर। एक्चुअली क्या है, जर्नल के बाद आपको एक और बुक बनानी होती है जिसका नाम है लेजर। तो इस जर्नल के आधार लेके, जर्नल का आधार लेके हमको वो लेजर बनानी होती है। तो वहां पे जो पेज नंबर होगा वो यहां लिखना है, मतलब जर्नल की कौन सी एंट्री लेजर में कौन से पेज पे किया है, वो यहाँ पे वो नंबर आएगा। तो दो बुक की बात कर रहा हूं मैं, एक तो जर्नल है, दूसरा लेजर। जर्नल के ऊपर से लेजर बनता है, और जर्नल के भी पेज नंबर होते हैं, लेजर के भी पेज नंबर होते हैं। तो यहाँ पे हम लेजर का पेज नंबर लिखेंगे कि यहां से हमने जर्नल में कहां पे पोस्टिंग किया है, कहां पे रिकॉर्डिंग किया है। और उसी तरीके से लेजर जब बनाएंगे तो हम जर्नल का पेज नंबर लिखेंगे कि लेजर में जो पोस्टिंग किया गया है वो जर्नल के कौन से पेज से किया गया। नॉर्मली ये आपको नहीं लिखना होता है, पर रियल लाइफ में जो अकाउंटेंट्स होते हैं ये पेज नंबर लिखते हैं, ताकि उनको पता चले कि हमने कहां से ट्रांजेक्शंस किया है, रिकॉर्ड किया है। फिर दो कॉलम है डेबिट एंड क्रेडिट।
अगर कोई अकाउंट डेबिट होगा तो उसकी एंट्री डेबिट में होगी, और अगर कोई अकाउंट क्रेडिट होगा तो उसकी अमाउंट क्रेडिट में लिखेंगे। तो डेबिट में डेबिट अकाउंट का अमाउंट जाएगा, क्रेडिट में क्रेडिट अकाउंट का अमाउंट जाएगा। एक एग्जांपल दिया है नीचे आपको। सर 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 उसको थोड़ा वो स्क्रीन पे दिखाइए ना, वो टेबल जो आप बना रहे हैं वो टेबल स्क्रीन पे नहीं आ रहा। अभी पीपीटी आपको दिख रहा है? हाँ पीपीटी दिख रहा है। यस हाँ, मैं अभी पीपीटी से थोड़ा समझाऊं, बाद में मैं वहां पे ले जाऊंगा। ओके सर, ओके। अच्छा, तो नीचे आप देखो एक ट्रांजेक्शन दिया हुआ है। ट्रांजेक्शन ऐसा है कि गोविंद ट्रेडर से 30,000 परचेस किया, गुड्स परचेस फ्रॉम द गोविंद ट्रेडर्स 30,000। तो हमने गोविंद ट्रेडर्स से 30,000 का गुड्स परचेस किया है। तो जब आप कुछ भी परचेस करोगे तो वो आपका एक्सपेंस हुआ, तो एक अकाउंट बनेगा परचेस अकाउंट। और आपने गोविंद ट्रेडर से खरीदा है, मतलब नाम दिया हुआ है, और ट्रांजेक्शन में आपको नहीं बताया हुआ है कि कैश में खरीदा या चेक दिया। तो यहाँ पे ऐसा एज्यूम किया जाएगा कि हमने उधार खरीदा हुआ है। तो खरीदा किससे? गोविंद ट्रेडर से। तो आपको यहाँ पे दो अकाउंट मिल रहा है, एक परचेस अकाउंट मिल रहा है, दूसरा गोविंद ट्रेडर्स। परचेस मतलब एक एक्सपेंस हुआ गुड्स के पीछे, तो एक्सपेंस का रूल अप्लाई करना है। और एक्सपेंस के लिए आपको पता है नॉमिनल का रूल अप्लाई होगा, जो थोड़ी देर पहले मैंने बताया था। नॉमिनल का रूल बोलता है ऑल एक्सपेंसेस आर डेबिटेड। तो यहाँ पे परचेस अकाउंट आप देखो डेट डाला हुआ है, फिर लिखा है परचेस अकाउंट डेबिट 30,000। और गोविंद ट्रेडर से हमने खरीदा। अब गोविंद ट्रेडर एक पर्सन हो गया, एक बिजनेस है, एंड ऑल बिजनेसेस आर द पर्सन, आर्टिफिशियल पर्सन। उनसे हमने खरीदा, सो दे आर द गिवर। तो पर्सनल का रूल अप्लाई होगा, डेबिट द रिसीवर, क्रेडिट द गिवर। तो गोविंद ट्रेडर को हमने क्रेडिट किया। अब इस तरीके से कुछ ट्रांजेक्शन में ले रहा हूं, और ताकि आपको पता चले जर्नल कैसे बनती है। तो व्हाइट बोर्ड शेयर कर रहा हूं जिससे आपको पता चलेगा कि इस तरीके से हम इसको करेंगे। व्हाइट बोर्ड आप लोगों को दिख रहा है? तो हमें बनाना है जर्नल, जर्नल बनाने हम जा रहे हैं। अब देखो जर्नल बनाना है तो सबसे पहले कॉलम्स ड्रॉ करने पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पे कॉलम्स भी ड्रॉ कर देता हूं ताकि आपको आइडिया आ जाए। अभी जो बताए थे कॉलम्स, वही कॉलम्स आएंगे। लाइंस दिख रहा है आपको? Am I audible? दिख रहा है आपको लाइंस? ओके ओके। तो देखो इस तरीके से जर्नल का पहले तो कॉलम्स ड्रॉ कर लेना है आपको, और बहुत सारे ट्रांजेक्शन हो गए इसलिए ऐसी लाइंस बहुत सारे पेजेस में आएगी। एग्जाम में तो आपको मैं 10-12 ट्रांजेक्शन दूंगा तो उस हिसाब से होगा। तो जर्नल हमें इस तरीके से बनाना है। उसमें जर्नल में सबसे पहले तो आपको लिखना होता है डेट, पहला कॉलम आपका डेट का होगा। फिर आपका जो दूसरा कॉलम होगा वो दूसरा कॉलम होगा पर्टिकुलर्स का। फिर थर्ड कॉलम जो हमने अभी बात की उस हिसाब से थर्ड कॉलम होगा हमारा LF, लेजर फोलियो नंबर। फिर आपका जो फोर्थ कॉलम होगा वो होगा डेबिट, और उसमें आप अमाउंट लिखोगे इसलिए रुपीस में जाएगा, डेबिट रुपीस। और आपका नेक्स्ट जो कॉलम होगा वो होगा क्रेडिट रुपीस। चलो कॉलम सबको समझ में आ रहा है? तो पहले तो इस तरीके से आपको कॉलम्स ड्रॉ करने हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है
जर्नल का जो हेडिंग देना है वो बीच में देना है, जो मैंने अभी दिया हुआ है बीच में उस तरीके से जर्नल का हेडिंग देना है। आप शायद देख रहे भी होंगे जर्नल का कॉलम। चलो अभी मैं एक ट्रांजेक्शन लिख रहा हूँ आपको समझाने के लिए। मान लो 1 जनवरी 2022 का ये ट्रांजेक्शन है जिसमें ऐसा लिखा है, ओनर स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश रुपीस 50,000। एक सिंपल सा ट्रांजेक्शन मैंने आपको यहां पे दिया है कि बिजनेस के ओनर ने बिजनेस को स्टार्ट किया 50,000 रुपीस कैश से। तो देखो डेट में आपको सबसे पहले तो लिख देना है, यहाँ पे जो डेट का कॉलम है वहां पे आपको डेट लिख देना है कि 1 जनवरी का ट्रांजेक्शन है। पहली बात तो ये आपको करनी है। फिर आपको सोचना है कि इस ट्रांजेक्शन में कौन से दो अकाउंट बन रहे हैं। तो आपको बिजनेस को ध्यान में रखना है। व्हेन यू आर पासिंग द एंट्री यू हैव टू कीप इन माइंड बिजनेस। तो आप सोचो इस बिजनेस में क्या आ रहा है। अब आपको ऑडियो बोलना पड़ेगा, अपना ऑडियो ऑन करके बोलो इस ट्रांजेक्शन में बिजनेस में क्या आ रहा है। व्हाट इज कमिंग इन द बिजनेस। एम आई ऑडिबल, मुझे बताओ इस ट्रांजेक्शन में बिजनेस में क्या आ रहा है। हेलो, मानसी, भास्कर रॉय, एम आई ऑडिबल। हाँ यस सर। हाँ तो बताइए इस ट्रांजेक्शन जो मैंने लिखा है ओनर स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश रुपीज 50,000, तो बिजनेस में क्या आ रहा है। व्हाट कम्स इन द बिजनेस। एसेट, कैश जो एसेट है आपका। हाँ कैश आ रहा है, कैश कम्स इन द बिजनेस 50,000। तो असेट के लिए आपको रियल का रूल अप्लाई करना है, डेबिट व्हाट कम्स इन। तो पहली बात तो ये हो गई कि असेट आ रहा है, तो हम जब एंट्री टाइप करेंगे तो ये पर्टिकुलर्स वाला कॉलम है वहां पे आप ऐसा लिखोगे कैश अकाउंट, अकाउंट शॉर्ट में लिखना है कैश अकाउंट डेबिट, और डेबिट जो आप लिखो तो वो लास्ट में लिखना है। देखो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिखेगा लास्ट में लिखना है इस तरीके से डेबिट। तो कैश अकाउंट डेबिट करोगे आप, और कितना रुपया आ रहा है तो डेबिट वाले कॉलम में ही लिखोगे आप, डेबिट वाले कॉलम में लिखोगे 50,000। और जो क्रेडिट वाला कॉलम होगा उस क्रेडिट वाले कॉलम में आप डैश करोगे। ये हो गया आपका डेबिट ट्रांजेक्शन, कैश अकाउंट डेबिट। हमने डेबिट इसलिए किया बिकॉज असेट इज इंक्रीजिंग इन द बिजनेस, और इंक्रीज होता है असेट तो डेबिट होगा, या तो रियल का रूल अप्लाई करो डेबिट व्हाट कम्स इन। तो कैश अकाउंट कम्स इन, सो कैश अकाउंट इज डेबिटेड। बाद में अब ये सोचो ये पैसा कौन दे रहा है, हु इज गिविंग दिस मनी। यस प्लीज, हु इज गिविंग दिस मनी। हेलो, हु इज द गिवर ऑफ दिस मनी। ओनर ऑफ द कंपनी। ओके, ओनर ऑफ द बिजनेस। अब याद रखो जब भी ओनर बिजनेस में कोई अमाउंट लाता है, व्हेनेवर ओनर ब्रिंग्स मनी इन द बिजनेस देन इट इज नोन एज कैपिटल। तो कैपिटल ओनर दे रहा है, और हमारा ओनर मतलब पर्सनल अकाउंट, और पर्सनल अकाउंट का रूल है डेबिट द रिसीवर क्रेडिट द गिवर। तो ओनर इज द गिवर ऑफ दिस मनी, इसलिए हम क्रेडिट करेंगे ओनर को, और ओनर के लिए लिखना होता है कैपिटल टू कैपिटल अकाउंट, बिकॉज कैपिटल इज गिवन बाय द ओनर। तो आप कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करोगे, पर क्रेडिट लिखोगे नहीं, क्रेडिट लिखना नहीं होता है। जैसे डेबिट का डीआर लिखना है, क्रेडिट का सीआर नहीं लिखना है, ये रूल है। और क्रेडिट वाले कॉलम में आप लिख दोगे 50,000। तो डेबिट में आपने 50 लिखा, क्रेडिट में आपने 50 लिखा, और डेबिट वाले कॉलम में आप खाली एक सिंपल सी डैश कर दोगे।
जब डेबिट में लिखते हो तो क्रेडिट में डैश, जब क्रेडिट में लिखते हो तो डेबिट में डैश, और जब क्रेडिट वाला ट्रांजेक्शन लिखते हो तो देखो वो स्टार्ट होता है टू से, टू कैपिटल, और थोड़ा स्पेस देना है, स्पेस देके लिखना होता है। एक अकाउंटिंग का एक, इसको हम बोले कि कन्वेंशन, एक मेथड हो गई कि इस तरीके से लिखना होता है, तो स्पेस छोड़ना है। बाद में लोग जब आप ट्रांजेक्शन लिखोगे तो पता चलना चाहिए कि किस चीज का ट्रांजेक्शन है, तो उसके लिए एक नरेशन दिया जाता है जिसको बोलते हैं ब्रीफ इंफॉर्मेशन ऑफ द ट्रांजेक्शन। आपके इस ट्रांजेक्शन की एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दी जाएगी, तो आप नरेशन लिखोगे इस तरीके से, बीइंग ओनर स्टार्टेड बिजनेस, मतलब ये ट्रांजेक्शन में जो पैसा है ओनर ने दिया है, बस इतना छोटा सा आपको एक इंफॉर्मेशन देना होता है। और बाद में आपको एक लाइन ड्रॉ करनी होती है पर्टिकुलर्स के कॉलम में। देखो पर्टिकुलर्स के कॉलम में मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी, सब जगह पे नहीं ड्रॉ करना है, खाली पर्टिकुलर्स में ही ड्रॉ करोगे। ये आपका फर्स्ट ट्रांजेक्शन हो गया। चलो आप लोगों को फर्स्ट ट्रांजेक्शन समझ में आया? एनी डाउट इन दिस? आ रहा है समझ में? ओके, तो अब हम लेने जा रहे हैं दूसरा ट्रांजेक्शन। एक दूसरा ट्रांजेक्शन लेने जा रहे हैं, ऊपर ही मैं लिख देता हूं सेकंड ट्रांजेक्शन ताकि आपको पता चले। तो चलो ऊपर में एक और ट्रांजेक्शन लिख रहा हूं और उसकी हम एंट्री करेंगे। अब मान लो 3 तारीख को, 3rd जनवरी 2022 को गुड्स परचेस किया, गुड्स परचेस्ड फॉर कैश ₹25,000, 25,000 का गुड्स खरीदा है। तो अब हम सेकंड ट्रांजेक्शन लिखेंगे, डेट में हम, अब डेट में हम डाल देंगे जो भी डेट है, 3rd जनवरी 2022। अब हमें सोचना है कि यहाँ पे कौन सा अकाउंट डेबिट होगा, कौन सा अकाउंट क्रेडिट होगा। तो देखो हमने गुड्स परचेस किया है, और जब आप गुड्स परचेस करोगे तो आपका एक्सपेंस हुआ, और रूल है एक्सपेंसेस शुड बी डेबिटेड, नॉमिनल अकाउंट का रूल है ऑल एक्सपेंस शुड बी डेबिटेड। और मॉडर्न का रूल देखे तो मॉडर्न में बोला है कि अगर बिजनेस का एक्सपेंस होता है तो उसको डेबिट करना है। तो यहाँ पे एक्सपेंस हमारा गुड्स के पीछे हुआ है, और जब भी आप गुड्स परचेस करो तो उसके लिए अकाउंट बढ़ता है परचेस अकाउंट। तो जब आप एंट्री करोगे तो आप एंट्री में गुड्स नहीं लिखोगे बल्कि आप लिखोगे परचेस अकाउंट, और परचेस अकाउंट को आप डेबिट करोगे। डेबिट के लिए आपको लास्ट में एलएफ के बाजू में लिखना होता है, जो डेबिट होता है वो आपको एलएफ के बाजू में लिखना है। तो देखो डेबिट इस तरीके से लिखना होता है। ये हो गया आपका परचेस अकाउंट। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि यहां पे हमने 25,000 का गुड्स परचेस किया, तो डेबिट करोगे 25,000, और जैसे मैंने आपको बताया क्रेडिट वाले में आप खाली रख दोगे डैश। तो ये आपका हो गया डेबिट ट्रांजेक्शन, परचेस अकाउंट डेबिट, इट इज डेबिटेड बिकॉज गुड्स आर परचेस। अच्छा अब क्रेडिट की बात करें तो आप बोलो तो इस ट्रांजेक्शन में हमने गुड्स परचेस किया तो हमारी कौन सी एसेट कम हो रही है? देखो तो कौन सी एसेट कम हो रही है? कैश एसेट। यस, और कैश के लिए रूल है क्रेडिट व्हाट गोज आउट। कैश में रियल अकाउंट आएगा, रियल अकाउंट का रूल है क्रेडिट व्हाट गोज आउट। तो हमारे बिजनेस से कैश जा रहा है तो उसको हम क्रेडिट करेंगे, तो टू में आएगा कैश अकाउंट, कैश अकाउंट इज क्रेडिटेड। और डेबिट में आप डैश लिख दोगे और क्रेडिट वाले कॉलम में आप लिखोगे 25,000। ये आपका ट्रांजेक्शन हो गया सेकंड। देखो टू थोड़ा दूर लिखना है,
डेबिट लिखो, वो एलएफ के बाजू में लिखना है। बाद में मैंने आपको बताया कि आपको इस ट्रांजेक्शन की एक छोटी सी इंफॉर्मेशन देनी है नीचे, ताकि कोई पढ़े तो उसको पता चले कि कौन सी एंट्री है, जिसको नरेशन बोलेंगे। नरेशन आप ऐसे लिखोगे, बीइंग गुड्स परचेस्ड, बस इतना ही लिखना है। और ये बता रहा है कि हमने गुड्स परचेस किया है, कैश लिखा है मतलब कैश से परचेस किया है। बाद में आपको एक लाइन ड्रॉ कर देनी है पर्टिकुलर में, जो बताता है कि ट्रांजेक्शन यहां खत्म हुआ। ये आपका हो गया सेकंड ट्रांजेक्शन। चलो यहां तक समझ में आ रहा है आप लोगों को? यस सर। ओके, तो इस तरीके से आपको जर्नल बनाना होता है। तो अब मैं आपको डायरेक्टली अलग अलग ट्रांजेक्शन दे रहा हूं, ताकि आप अच्छी तरीके से समझ पाओ कि किस तरीके से एंट्रीज होती है। चलो एक और ट्रांजेक्शन लिखते हैं और एंट्री करेंगे हम। अब मैं दे रहा हूं, मान लो डेट है हमारा 6 जनवरी 2022, और यहां पे एक ट्रांजेक्शन हमको दिया हुआ है, गुड्स परचेज्ड फ्रॉम मिस्टर राम, गुड्स परचेज फ्रॉम मिस्टर राम, मिस्टर राम से गुड्स परचेस किया। इसके पहले हमने लिखा था गुड्स परचेस फॉर कैश, जबकि यहां पे लिखा है गुड्स परचेस फ्रॉम राम। दोनों में डिफरेंस ये है कि पहले वाला कैश ट्रांजेक्शन था और ये वाला है क्रेडिट का ट्रांजेक्शन है, क्योंकि यहाँ पे नाम दिया है और कहीं पे भी ऐसा लिखा नहीं है कि हमने कैश दिया, मतलब एक क्रेडिट ट्रांजेक्शन हुआ। तो मिस्टर राम से हमने खरीदा है, अच्छा गुड्स खरीदा है। तो मैंने अभी जैसे बताया कि गुड्स खरीदो तो परचेस अकाउंट डेबिट होगा, क्योंकि परचेस इज एक्सपेंस बिहाइंड गुड्स, तो परचेस अकाउंट तो हमारा डेबिट होगा, और इसीलिए डेबिट के कॉलम में हमें लिखना पड़ेगा। तो परचेस अकाउंट जब डेबिट करते हो आप, तो आप बताओगे इस तरह से परचेस अकाउंट डेबिट, और वो जो एलएफ है उसके बाजू तक ही जाना चाहिए, और बाद में डेबिट वाले कॉलम में आप उसकी अमाउंट लिखोगे। यहाँ पे मैं अमाउंट लिखना भूल गया हूं, मान लो अमाउंट 10,000 है, 10,000 का गुड्स खरीदा हमने, एक एग्जाम्पल है, मिस्टर राम से हमने 10,000 का गुड्स खरीदा है, तो डेबिट में 10,000 लिखोगे और क्रेडिट में आप करोगे डैश। अच्छा, अब इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे हमने कैश नहीं दिया है, राम से खरीदा है, तो राम इज द गिवर, और जब राम इज द गिवर तो रूल ऑफ पर्सनल अकाउंट आएगा, और पर्सनल अकाउंट का रूल बोलता है क्रेडिट द गिवर, डेबिट द रिसीवर, क्रेडिट द गिवर, तो राम इज द गिवर हियर, तो हम लिखेंगे टू राम अकाउंट। ये आपका हो गया क्रेडिट। क्रेडिट में सीआर नहीं लिखना होता है, क्रेडिट में आपको खाली अकाउंट का नाम लिखना है और इस तरीके से अमाउंट लिखनी है। ये हो गया आपका क्रेडिट ट्रांजेक्शन। बाद में एक छोटा सा नरेशन देना होता है ट्रांजेक्शन का, तो यहां पे हम बताएंगे कि बीइंग गुड्स परचेस्ड, कुछ और नहीं लिखना है। नाम दिया है मतलब एक क्रेडिट ट्रांजेक्शन है, हमने उधार खरीदा है, ऊपर वाला ट्रांजेक्शन डेबिट का था, कैश में था इसलिए कैश लिखा था, यहाँ पे नाम दिया है ये क्रेडिट है। तो आप सेकंड और थर्ड एंट्री का डिफरेंस समझो, दोनों में परचेस अकाउंट डेबिट होता है क्योंकि एक्सपेंस है। सेकंड वाले ट्रांजेक्शन में हमने टू कैश लिखा बिकॉज कैश गोज आउट, हमने कैश दिया। थर्ड वाले ट्रांजेक्शन में हमारा कैश नहीं जा रहा है, हमने उधार खरीदा है, मतलब हमको किसी को देना है, तो मिस्टर राम हम लिख रहे हैं बिकॉज राम इज द गिवर, और राम हमारा यहाँ क्रेडिटर हो गया, ही इज अवर क्रेडिटर, क्योंकि आज नहीं तो कल हमें उसे 10,000 देना पड़ेगा। आ रहा है समझ में आप लोगों को? यस सर। ओके, तो इसी तरीके के हम सब ट्रांजेक्शन लेते जाएंगे ताकि आपको जर्नल समझ में आए। थोड़े में आपको बता दूंगा, बाद में आप धीरे धीरे समझ जाओगे कि एंट्री कैसे पास करना है। तो दिस वॉज ऑल अबाउट पासिंग द जर्नल एंट्री। एक और ट्रांजेक्शन ले लेते हैं हम।
अभी मिनट एक मिनट ही बाकी है, हमारी मीटिंग खत्म हो जाएगी, आप दूसरा मीटिंग ज्वाइन कर लो, लिंक यही शायद रहेगा, या तो मैंने आपको आईडी और पासवर्ड दिया हुआ है, उससे भी आप ज्वाइन कर सकते हो।